एक गहरे जंगल में एक मंकी बॉय रहता था। वो आधा बंदर आधा लड़का था और बिल्कुल अकेला। सब जानवर अपने अपने झुंड में थे, पर मंकी बॉय का कोई दोस्त नहीं था। रोज वो पेड़ों पर खेलता, नदी के पास बैठकर पानी में अपना चेहरा देखता और सोचता, क्या कभी मुझे भी कोई अपना मिलेगा। एक दिन जंगल में आग लग गई। सब जानवर डर गए। मंकी बॉय बिना डरे पेड़ों पर कूदता हुआ सबको सही रास्ता दिखाने लगा। उसकी समझदारी से सब बच गए। तब शेर बोला, तुम अकेला नहीं हो, तुम हमारे हीरो हो। उस दिन मंकी बॉय ने समझा, सच्ची हिम्मत दोस्ती बना देती है, और जंगल में वो कभी अकेला नहीं रहा।